इस प्लेन को लैंड कराते हुए पता चला कि इस प्लेन का आगे वाला टायर रॉन्ग डायरेक्शन में स्टक हो चुका है। अब ऐसे में प्लेन को लैंड करवाया गया तो वो डेफिनेटली क्रैश हो जाए। प्लेन में टोटल 146 लोग थे। जब उनको ये बात पता चली तो वो पैनिक करना शुरू, लेकिन प्लेन के पायलट स्कॉट ने अपना दिमाग ठंडा रखा। वो प्लेन को लैंड करने के बजाय वही हवा में प्लेन को एट शेप में उड़ाते रहे, वो भी 2 घंटों, ताकि प्लेन का फ्यूल भी खत्म हो जाए और आग लगने की चांसेस भी कम हो जाए। इस पूरे इंसिडेंट को CNN न्यूज लाइव कवर कर रहे थे और उनके एक्सपर्ट्स की यही प्रेडिक्शन थी कि प्लेन क्रैश होगा और सब लोग मारे जाएंगे। और बुरी बात ये थी कि प्लेन में भी CNN न्यूज का एक्सेस, जिसमें सभी पैसेंजर्स अपनी मौत को लाइव देख सकते। और जब फ्यूल खत्म होने लगा तो कैप्टन परफेक्ट एंगल से एयरप्लेन को लैंड कराते। उन्होंने फ्रंट टायर को एंड मूवमेंट तक हवा में रखा और स्पीड कम होने पर जब फ्रंट टायर जमीन से टच होने लगा तो लिटरली उसमें आग लग गई। लेकिन इन सब के बावजूद कैप्टन स्कॉट के माइंड ब्लोइंग टेक्निक की वजह से अंदर बैठे किसी भी एक पैसेंजर को खरोच तक नहीं